أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امام حسین علیہ السلام فور عالمی چینل کلبرائے مقدسہ سے اس وقت پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف العزہ فرما رہے ہیں. ہماری گفتگو کا سلسلہ زیارت حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے فیوض اور برکات اور وقت کے امام کا اس کے ساتھ کیا رابطہ ہے. یقیناً ایک بہت بڑا رابطہ جو زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام اور وقت کے امام کا ہے. یقیناً اگر دیکھا جائے تو خود ظہور کے وقت امام جس طریقے سے اپنی معرفی اپنے جد مظلوم کے نام سے کریں گے تو یقیناً اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ اس زمانے میں جب امام ظہور فرمائیں گے تو زیارت امام حسین علیہ السلام سے پوری دنیا مانوس ہو گئی ہوگی. یعنی اگر کوئی حتیٰ مسلمان یا مومن بھی نہیں ہے لیکن اس کو یہ اندازہ ضرور ہوگا کہ مولا امام حسین علیہ السلام کون تھے. یہ سلسلہ خود امام کی معرفی وقت کے امام کی معرفی اپنے جد مظلوم کے ساتھ یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ یقیناً یہ لوگ جو زیارت امام حسین علیہ السلام اور شعائر حسینیہ میں کوشش کرتے ہیں محنت کرتے ہیں اس کی پرچار کرتے ہیں ترویج کرتے ہیں یا خود ان میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں اپنے مال کے ذریعے سے اپنی جان کے ذریعے سے نفوس کے ذریعے سے یا اپنے رشتہ داروں کے ذریعے سے یا اپنے وابستگی جو وابستہ لوگ ہیں ان کے ذریعے سے جو بھی کر رہا ہے یقیناً یہ شخص جو ہے وہ امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا حقیقی منتظر ہے. چونکہ اس کی بات یہ ہے کہ جو ربط ہے امام زمانہ علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام کی زیارت کا وہ بالکل واضح اور اشکار ہے اور یہی رستہ خود ظہور کا رستہ ہے. یعنی خود امام جب ظہور فرمائیں گے تو یقیناً یہی لوگ ہوں گے جو آوان اور انصار میں ہوں گے اور اس وقت اس زمانے میں بھی جو ان چیزوں میں ترویج میں یا شعائر میں یا کسی بھی طریقے سے جو حصہ لے رہا ہے یقیناً یہ شخص گویا اپنی ذمہ داری انجام دے رہا ہے زمانہ غیبت میں. زمانہ غیبت میں سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے. اور اس کے برعکس جو لوگ بھی ہے چاہے وہ داخلی لوگ ہے یا خارجی لوگ ہے جو بھی اس مشن کے مخالف ہے یا اس میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے جانے انجانے میں شیطان کا کام کر رہا ہے. اس میں کوئی اس میں شک کی بات نہیں ہے. یہ بالکل اس میں جو ہے وہ واضح ہے. جو بھی ہے کوئی بھی ہے نام کسی کے لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے یا نام ہو یا نہ ہو اصل چیز ہے کردار. کردار کے اعتبار سے جو بھی اس رستے میں رکاوٹ ڈالنا چاہے مثلا بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ ان چیزوں کو چھوڑ دیجئے گا ان کے اس کی جگہ پہ جا کے ہاسپٹل بنائے یونیورسٹیاں بنائے. ظاہراً تو یہ بات وہ کر رہا ہے شاید سادہ لوہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ اس میں گمراہ بھی ہو جائیں گے لیکن بات یہ ہے کہ اصل میں اس رستے میں تھوڑی سی بھی تشقیق جو بندہ ڈال رہا ہے شیطانی کام کر رہا ہے چاہے جانے میں کر رہا ہے یا انجانے میں کر رہا ہے وہ اندازہ نہیں. لیکن جو کر رہا ہے بہرحال کام اس کا جو ہے یہ مومنین کی ذمہ داری ہے کہ اس کو پہچان لے اس شخص کو اور اس شخص کی صحیح طریقے سے جانچ پڑتال کرے کہ یہ آیا کہاں سے ہے. اب یہ جہاں سے آیا ہے وہاں کی بھی اندازہ ہو جائے گا تحقیقات سے بہت ساری چیزیں واضح ہو جاتی ہے. تو یہ بہرحال مومنین کی ذمہ داری ہے لیکن ہمارا جو ریڈ لائن ہے ہماری وہ سلسلہ اور وہ سرحد جہاں ہمارے مذہب کی سرحد ہے وہ عزاداری امام حسین علیہ السلام اور زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام ہے. اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے اور الحمدللہ تعالی مومنین اس وقت بھی کشا ہیں کربلا کی طرف سخت مشکلات میں. مخصوصاً ایک دعا جو ہے وہ پاکستان کے مومنین کے لیے بھی کرنا چاہیں گے جو اس وقت سیلاب میں گرفتار ہو چکے ہیں اور اللہ ان کی اس مشکلات کو رفع اور دفع فرمائے بحق حضرت باب الحوائج اور حضرت سید شہداء علیہ السلام. ان کے لیے بھی دعا گو ہے. یقیناً مومن ہماری جو ہے انسانیت بھی ہے کہ انسانیت کی بھی انسانیت کے لیے بھی دعا کریں لیکن جو مومن نفس محترم ہے وہ مومن ہے. نفس محترم مومن ہے اولویت مومن کو حاصل ہے. ہم لوگوں کی اپنی استعداد کے مطابق کوشش کرنی چاہیے کہ سب سے پہلے مومنین کی خدمت کریں. جب مومنین کی خدمت ہو جائے گی پھر انسانیت کی خدمت کریں. چونکہ فقہ میں جو مسئلہ ہے وہ مومن جو نفس محترم ہے اس کا سلسلہ ہے. اور جس لوگ میں بھی بعض ایسے لوگ ہیں جو
कहते हैं इंसानियत, इंसानियत है लेकिन सबसे पहले मोमिन है, क्योंकि मोमिन नफ्स मोहतरम है और उसकी कोशिश ये करनी चाहिए कि हम अपने मोमिनीन को महफूज महफूज कर सकें किसी भी तरीके से। तो ये हमारा पैगाम है और इंसानियत की भी यकीनन इंसानियत के लिए भी दुआ है, लेकिन औलवियत दुआ मोमिनीन है। मौला तमाम मोमिनीन को महफूज रखें और तमाम मोमिनीन जहाँ कहीं भी पर भी है उनको अल्लाह तौफीक दे कि करबला मुकद्दसा तशरीफ़ लाएँ। और यही ज़हूर का हकीकी रास्ता है, इंतज़ार हज़रत इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ का बेहतरीन तरीक़ा और बेहतरीन इंतज़ार का तरीक़ा आज़ाए सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम में हिस्सा और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए ख़ुद जाना या दूसरे लोगों के लिए रास्ता हमवार करना, ये ज़हूर का सही और बेहतर तरीक़ा है। तो हमें इन दोनों रस्तों में कोशिश करनी चाहिए कि शायर हुसैनिया को भी फ़रोग़ दे सके, और शायर हुसैनिया ज़ाहिर है कि अपने इलाकों में भी ये सिलसिला हो सकता है, और ज़ियारत का जो सिलसिला है यकीनन लोगों को करबला भेजे, लोगों के लिए रस्ते और ज़मीना साजी करें कि वो किसी न किसी तरीके से करबला पहुंच जाए। ये करबला पहुंचना जो है ये महज पहुंचना नहीं बल्कि गोया कि ये आप वक्त के इमाम के लिए गोया के उनकी जो जो मौला के जो नासिरीन है उनके तादाद में गोया कि आप इजाफा कर रहे हैं। और मैं आपको अर्ज़ करूं बदबख्त है वो शख्स जो करबला आ जाए और फिर भी गुमराह हो जाए, यानी करबला वो सनद है कि गोया आपने इस बंदे को जो करबला भेज दिया या ख़ुद इंसान आया ऐसी मोहर आपकी हिदायत की लग गई कि आप कभी ज़िंदगी में गुमराह नहीं होंगे चाहे जो भी हो जाएगा। ये मोहर है, करबला आना मोहर है कि इंसान जब यहाँ पहुँच जाता है उसके ईमान पर मोहर लग जाती है, तायद हो जाती है उसकी ईमान की, और वह आखिरी उम्र तक वो कभी भी आखिरी उम्र तक वो कभी भी गुमराह नहीं होगा, गुमराह नहीं होगा। बस जब गुमराह नहीं हुआ आकिबत बेखैरी उसके किस्मत में लिखी जाती है, आकिबत बेखैरी, चूँकि फरमाया गफरल्लाहु ज़नूब मा तकद्दम व मा ताखर, जो आने वाली पिछले वाली गुनाहें हैं वो भी इसे बख्श जाती है, जो आने वाली होती है वो भी बख्श जाती है। अलबत्ता इसकी तफसीर है जो उलमा ने तफसीर की है, लेकिन यह है कि उस शख्स की तायद हो जाती है, उसकी ईमान की तायद हो जाती है, ईमान पे मोहर लग जाता है। और जो हत्ता यहाँ पर ऐसे लोगों की भी ज़िंदगियाँ तब्दील होती हुई हमने देखा है कि जो यकीनन मुकम्मल दुनिया में गर्क थे यहाँ आने के बाद वो दीनदार हो गए। आज ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे और हमारे साथ मौजूद है इज़्ज़त माब आली जनाब अल्लामा इम्तियाज़ अली जाफरी साहब क़िबला, इनसे इंशाल्लाह गुफ्तगू करते हैं और हमारा राबता भी कायम हो चुका है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि। क़िबला खैरियत से है इंशाल्लाह, तबीयत मिजाज बख़ैर है? आप सब भी खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं हैं। सबसे पहले तो इन आयाम की मुनासिबत से आपकी खिदमत में ताज़ियत और तसलियत अर्ज़ करते हैं, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के तमाम अरकान की तरफ से नहायत ही ममनून और मशकूर है कि तबलीग के मुकद्दस मकाम पर आप मौजूद हैं और फिर भी आपने हमें वक्त दिया और खिदमत का मौका फराहम फरमाया। आमीन इलाही आमीन। क़िबला मैं वक्त को ज़ाया किए बग़ैर आपकी खिदमत में असल टॉपिक की तरफ जाना चाहूँगा, और टॉपिक जो है वो है ज़ियारत, चूँकि ज़ाहिर है ज़ियारत का मौसम है, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। तो इसी उनवान से मैं पहला सवाल ये करना चाहूँगा कि ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की क्या ज़रूरत है, इस पर अगर एक वजाहत फरमाएँ। आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना हुसैन मिसबाहुल हुदा सकीना। बेशक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में खुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मेरा बेटा हुसैन हिदायत का चिराग है और निजात का सकीना है। बेशक बेशक कोई हिदायत चाहता है तो इस चिराग की जब साए में आएगा वो हिदायत भी हासिल करेगा, और अगर कोई निजात चाहता है तो हुसैन के सफीने में सवार हो गए। सुभान अल्लाह। इस सफीने से मुराद ये नहीं है कि दरिया में चलने वाला सफीना है और जो इस सफीने में बैठेगा उसे दरिया में सफर करना होगा, बल्कि ये सफीना क्यामत तक ही एक अलामत बना दिया गया है ये चीज समझाने के लिए कि अगर इंसान
किसी जिंदगी के मुश्किल लम्हे में है और वो निजात चाहता है और आखिरत चाहता है, तो उसे सबसे बेहतरीन दरवाजा जो आसानी से निजात का रास्ता दे सकता है वो दरवाजा मुस्लिम का बनाता है, जी वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दरवाजा है। बेशक इसलिए अगर इस जमाने में हम देख रहे हैं कि जहाँ बहुत सारे लोग बहुत सारे रंग में दीन की हिदायत के उनवान से, दीन की तबलीग के उनवान से बहुत सारे चेहरों और बहुत सारे बुलियों के साथ आ रहे हैं जी और हर कोई निजात का दावा कर रहा है कि हम आपको निजात दिलाएंगे, हम आपको हिदायत देंगे, और हमें फिर नजर आता है कि ऐसे बहुत सारे अपराध में या और बहुत सारी चीजें नजर आ जाती हैं, लोग तश्वीश में हैं कि कौन सा एक ऐसा दरवाजा हो कि जहां पे हम पहुंचे तो हमें वहां पे इत्मीनान भी मिले और हमें यकीन भी हो कि हमें यहाँ से निजात हासिल हो जाएगी। तो उसके लिए दरवाजा है अहले बैत अलैहिस्सलाम है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दरवाजा है। और ज्यारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये फकत एक ज्यारत नहीं है, जी फकत दर्द को चूमना नहीं है, सही फकत कर्बला में पहुंचना मतलूब नहीं है, बल्कि जो भी ज्यारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए जाता है वो दर हकीकत एक तो परवरदिगार की बारगाह में इस चीज का ऐलान करने जाता है कि मेरा ताल्लुक हुसैन के साथ है, मैं हुसैनी हूँ। बेशक दूसरा दूसरा इस चीज को बावर करने के लिए जाता है कि हम उसी हुसैन के पास आए हैं जिसके बारे में खुद रसूल ने फरमाया है कि जो इसके पास आ जाएगा निजात उसका मुकद्दर बन जाएगी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, निजात बेशक उसके हिस्से में आ जाएगी। वाह, अब हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास जब ज्यारत करने के लिए जाते हैं तो फिर हम वहां पे जाके जिस दुनिया में हमने मरने के बाद जाना है उस दुनिया की हकीकत से आगाही भी हासिल करते हैं और हम अपने ईमान की कमजोरियों को, अपनी लर्जिशों को, अपनी खिताओं को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ तवस्सुल करके उन्हें मजबूती में तब्दील करते हैं, गुनाहों को मगफिरत के जरिए बख्शवा लेते हैं और उस अकीदत को जो अल्लाह ने इन हस्तियों के लिए हम पर वाजिब करार दी है उसका इजहार करते हैं। इसलिए ज्यारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस दौर में बहुत ज्यादा अहम बन चुकी है। जी आप देखते हैं कि बहुत सारे अदवार ऐसे आए हैं कि जिसमें ज्यारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए मुश्किल के लिए बहुत बहुत बड़ी मुसीबतें खड़ी कर दी गई, जी ऐसे रास्ते ऐसे बंद बांध दिए गए कि लोगों के बस में ही ना रहे कि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज्यारत के लिए जाए, लेकिन ये रास्ता रुका नहीं, लोग फिर भी ज्यारत को आते रहे, आज तक आ रहे हैं। अगर ये इतना अहम काम ना हो, दुनिया में बड़े बड़े लोग हैं, बड़ी बड़ी तंजीमें उठती हैं, बड़ी बड़ी तहरीकें उठती हैं, लेकिन जब दबाव डाला जाता है, जब मुश्किलात पैदा की जाती हैं, तो फिर तारीखें हमें तारीख के औराक में नजर आती हैं, उनके नाम मिट जाते हैं। लेकिन इस हुसैनी तारीख के लिए, इमाम हुसैन की जियारत के लिए कौन सा एक ऐसा जुल्म रह गया है जिस दुनिया में नहीं किया जा सका? जी बच्चों को जिबा किया गया, खानदानों को कत्ल कर दिया गया, असासों को तबाह कर दिया गया, हर किस्म की मुश्किलात मुसीबतें दी गई हैं, लेकिन उसके बावजूद ज्यारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ना सिलसिला रुका है, ना ज्यारत करने वालों के जज्बे में कमी आई है। क्यों नहीं ये कमी आ रही? क्यों नहीं ये दिल की हरारत कम हो पा रही? क्यों नहीं ये मुसीबतें उनके कदमों में चिमट के उनको रोक रही हैं? इस वजह से कि वो हुसैन को निजात का वो परवाना समझते हैं कि जिसे ये परवाना मिल गया फिर जन्नत तो उससे दूर नहीं, वाह सुभान, फिर हिदायत उससे दूर नहीं है, फिर रहनुमाई उससे दूर नहीं है। तो जब हमारी इस जिंदगी का मकसद ही हिदायत है, रहनुमाई है और हसूले जन्नत है, हसूले रिजा इलाही है, तो फिर उस बाप से जब हमें तसल्ली के साथ, यकीन के साथ ये चीज मिल रही है, तो फिर कैसे मुमकिन है हम ज्यारत मजलूम करबला के ना जाए? बेशक ये तो एक जानिब चीजें हैं। फिर जब हम दूसरे रुख की जानिब आते हैं तो खुद रसूल खुदा फरमाते हैं कि जिसने मेरे बेटे हुसैन की ज्यारत की उसे कई हज्जे मकबूला का सवाब मिले। अल्लाह अकबर, अल्लाह। अगर हम अदद की सूरत में मुअय्यन करें, जो रवायत मेरे मुताले में है उसमें 70,000 तक का अदद बताया गया है। वाह सुभान अल्लाह, बेशक इमाम हुसैन की ज्यारत के बदले में ये अजर दिया जाएगा। बिल्कुल, अजर भी मिल रहा है, ईमान की मजबूती भी मिल रही है, यकीन दुनिया के सामने इजहार अकीदत भी है कि हमारी मवद्दत और अकीदत किन के साथ है, और उस हस्ती पे जा, उस हस्ती के बाप पे जा रहे हैं जिसके बारे में खुद खुदा ने ज़बाने मुस्तफा कहा है कि अगर इनकी मारिफत नहीं है तो तुम्हारे इमाल किसी काम के नहीं रहे। यकीनन यकीनन, जब सारी चीजें हमें ज़ियारत हुसैन में मिल रही हैं तो फिर इसलिए हम पर भी जरूरी है, हम हमारे लिए भी अहम है कि हम ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे जाए। यही वो मोहब्बत, यही वो मवद्दत, यही वो अहकाम, यही वो शरीयत के उस हिस्सों में अहकाम शामिल कर दिए गए हैं
कि ज्यारत मजलूम करबला हो जाए और इसी इश्क और शौक में, इसी दीन की मजबूती में और ईमान की कुव्वत को हासिल करने के लिए लोग ज्यारत मजलूम करबला हो जाते हैं। बेशक, बहुत खूबसूरत तरीके से क़िबला आपने वजाहत फरमाई। आपने इशारा फरमाया कि यकीनन पिछले जो तारीख़ गुजरे हैं यकीनन सख्तियाँ थी, मुश्किलात थे, लेकिन आज के इस दौर में भी ठीक है, उतने ज़्यादा सख्तियाँ नहीं हैं, लेकिन फिर भी किसी न किसी तरीके से सख्तियाँ हैं। तो सवाल मैं ये यहाँ ये करना चाहूँगा कि सख्त हालात में भी शिया ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करते हैं, बहुत सारे मुश्किलात है, मौसम की तब्दीलियाँ होती है, ज़ाहिर है इक्तिसादी मुश्किलात होते हैं और कानूनी मुश्किलात होते हैं, तो किस लिए ज़ियारत इतने सारे मुश्किलात बर्दाश्त करके ज़ियारत के लिए जाते हैं, इस पर अगर एक वजाहत फरमाएं। लेकिन अभी पाकिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल है, जी अगर आप देखें तो हमारा पाकिस्तान इस वक्त उसके तीन हिस्से सैलाब की जद में है। यकीनन बिल्कुल एक सुबह मैं पंजाब में बैठा हूँ, पंजाब में ऐसी सूरत हाल नहीं है। सिंध जी हमारा सैलाब में है, बलोचिस्तान हमारा सैलाब की जद में है, हमारा शमाली इलाका जहाँ सारे सैलाब की जद में है। जी मैंने अपनी आंखों से सोशल मीडिया पर वीडियो देखी है, यकीनन दूसरी दुनिया वाले लोग भी देख रहे हैं। मैं ज़ियारत की तरफ बात में आऊंगा, जी इनसे मवद्दत का इजहार करने की जी जी गालिबन इंटरनेट का कुछ मसला है, दोबारा कंट्रोल रूम से गुजारिश है कि जूँ ही हजरत से रابطہ हो जाए तो फौरन कनेक्ट कर ले, चूँकि नहायत ही जी दोबारा खुशबख्ताना पलट चुके हैं। जी किबला बिस्मिल्ला कीजिए, आवाज़ आपकी आ रही है, बिस्मिल्ला। मैं यही कह रहा था कि अभी ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर जाने के लिए मुश्किलात तो एक जानिब है, जी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अपनी अकीदत और मवद्दत के इजहार करने के लिए जी जो मुश्किलात बर्दाश्त की जा रही हैं वो भी बिल्कुल आम कौम और आम इंसान के बस की बात नहीं है। मैंने अपनी आंखों से मंजिलें देखी हैं, वो मराहिल मैं देख रहा हूं कि लोग सैलाब में डूब रहे हैं, जी उनके मकान डूब गए हैं, उनके जानवर मर गए हैं, हत्ता अल्लाह कि उनके बच्चे भी सैलाब की जद में हो गए हैं और अल्लाह वो कमर के बराबर सीने के बराबर पानी में खड़े हुए हैं। एक जाकिर उसी जी पानी में खड़ा होकर मस्जिद से वाह इमाम हुसैन पढ़ रहा सुभान है अल्लाह और उसी सुभान पानी के अल्लाह, अंदर खड़े हुए लोग मस्जिद से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सुन रहे हैं। बेशक ये अल्लाह अभी करबला नहीं है, अभी करबला का जिक्र है। जब जी ये कौम करबला के जिक्र को करने के लिए इतनी बड़ी बड़ी आफतों को, जानवर मर गए हैं, जी बच्चे बिखर गए हैं, घर तबाह हो गए हैं, जमीनें बर्बाद हो गई हैं, बिल्कुल लेकिन उन अयाम में जिन अयाम को इमाम हुसैन के साथ मंसूब कर दिया गया है उन अयाम में इस जिक्र को नहीं भुला रहे हैं, अल्लाह कैसे मुमकिन अकबर हो सकता है कि दूसरी मादी रुकावटें ज़ियारत में हायल हो जाए। अल्लाह अकबर किस तरह बेशक से मुमकिन हो सकता है बेशक कि माशी मुश्किलात हो, और ना मैं ऐसे अफराद को जानता हूं, ये जी जब नजफ में होते हैं, अभी तो जी पाकिस्तान में हो, जब नजफ में होते हैं जी ऐसे अफराद को जानता हूं कि जो सारा सारा साल 5 रुपए 10 रुपए पाकिस्तानी करेंसी के मुताबिक जमा करते जी हैं जी और उसे इतनी बड़ी रकम तक ले जाते हैं कि वो ज्यारत में करो। जी जी गालिबन मैं कुछ अर्ज कर रहा जी था कि जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जिन्होंने अपनी जिंदगी के अमूर को मुरतब ही इस अंदाज में किया है कि हमने इसका वाह कुछ हिस्सा अपनी कमाई का जमा करना है। तो बेशक जब सैलाब में बहती हुई औलाद, सैलाब में बहता हुआ अपना जरिया माश देखने के बावजूद वो जिक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से नहीं हट रहे हैं, तो फिर मादी मुश्किलात उस हुसैन तक पहुंचने के लिए कैसे हायल हो सकती है? वाह सुभान अल्लाह बेशक बेशक मुमकिन ही नहीं है। क्यों? मैं फिर आपको एक दफा तारीख औराक लेके जाऊंगा जब एक बिस्मिल्लाह वक्त ऐसा आया था और हुक्म लगा दिया गया कि इमाम हुसैन की जियारत को वही जाएगा जो अपनी औलाद को अपने सामने जिबा होता हुआ देखेगा। आएंगे अल्लाह दो लेकिन जियारत एक करेगा, वापस एक जाएगा। उस अल्लाह वक्त जियारत रुक गई थी, उस नहीं वक्त भी नहीं रुकी है। माएं बेशक अपने बच्चों को लेके आती थी और जब किसी के यहाँ, मैंने जो उलमा से जुमले सुने हैं जी वो कहते हैं किसी के यहाँ बेटा पैदा होता था माँ खुश होती थी कि मेरी जियारत का एक और जरिया बन गया।
वाह सुबहान अल्लाह मैं बेशक। इसे कुरान करवाऊंगी, मैं इसे सिपा करवाऊंगी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जियारत करूंगी। दुनिया में एक माँ के लिए सबसे बड़ी दौलत उसकी औलाद होती है। बेशक जब वो बेशक सबसे बड़ी दौलत औलाद को कुर्बान करके हुसैन की जाली को चूमने के लिए तैयार है, तो ये पैसों की कमी, ये मादी मुश्किलात, ये जी मौसमी मुश्किलात किस तरह से इस यकीन जायर है और इस इश्क हुसैन को सीने बसाने वाले के लिए हायल हो सकती है? ये मुश्किलें कुछ भी नहीं है, इससे बड़ी मुश्किलात तारीख देख चुकी है, इस आसमान के नीचे अमूर हो चुके हैं। तो जब उस वक्त लोगों के जज्बे में इमाम हुसैन का इश्क कम नहीं हो सका, तो ये मौसमी तगैयरात कहां तब्दीली ला सकते? यकीनन यकीनन। आखिर में किबला हमारे पास 1 मिनट का टाइम बचा है, इसमें खुलासतन जो आपने गुफ्तगू फरमाई इनमें से कोई और अभी अगर आप कुछ कहना चाहें इसी 1 मिनट में तो मुख्तसरन बिस्मिल्लाह कीजिए। मैं इतने अर्ज करूंगा, जी अभी बहुत सारे जायरीन हैं जो जाने के लिए चाहते हैं, जी और एक पैगाम है कि इस वक्त पाकिस्तान में जी हमारे यहाँ बहुत खुदान आया हुआ है, और इमाम उज़्ज़ुम करबला की जिन्होंने बहुत दफ़ा जियारत की है, जी बहुत दफ़ा जा चुके हैं, अगर इस दफ़ा वो इस पे सब्र करे, कहना तो बहुत मुश्किल है, जी लेकिन सब्र बेशक करके अगर जो मोमिनीन इस जद में आ चुके हैं, अपने पैसों को उनकी तरफ सर्व करें, और यकीनन उन्हें जियारत का भी अजर मिलेगा, और जो मोमिनीन इस वक्त मुश्किल में हैं, जो जी पानी में खड़े होकर आजादारी कर रहे हैं, जी वो भी हुसैन की मोहब्बत रखते हैं, वो भी बेशक हुसैन के जाने वाले हैं। इस वक्त तकाजा ये है, जो मुतअद्दिद बार जियारत कर चुके हैं, इस दफा अपनी जी जियारत की कुर्बानी दें इन फंसे हुए मोमिनीन के लिए। बेशक बेशक। मौला आपको सलामत रखे, नहायत ही शुक्रगुजार है आपके, मौला आपके इस खुलूस को कबूल व मंजूर फरमाए। करबलाए मुकद्दसा में आपकी तरफ से नायब ज़ियार और दुआ गो है, और आपसे भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के तमाम टीम के लिए इल्तिमा से दुआ करते हैं। सलामत रहिए किबला, फ़ी मानिल्लाह, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़। जी ये थे हमारे साथ हुज्जतुल इस्लाम आली जनाब मौलाना इम्तियाज़ अली जाफरी साहब किबला, बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमा रहे थे, और यकीनन ये वो मवद्दत अहले बैत है, वो अजर रसालत को अजर रसालत की अदायगी है कि जो खुद रसूल अल्लाह ने और कुरान ने हमें बताया कि अगर अजर रसालत देना है तो रसूल अल्लाह के अकराबा से मोहब्बत और मुआद्दत करो। ये वो मकाम है, और जहाँ पर जज्बात है मोमिनीन के वो यकीनन लोगों के सामने हैं कि चाहे जितने भी सख्त हालात हो जाए, ना आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को तर्क करते हैं और ना ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को तर्क करते हैं। ये वही कौम है जिसका वादा अल्लाह ने दिया था अपने हबीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिही को कि हम एक ऐसे कौम को पैदा करेंगे जो मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आज़ादारी करेंगे। ये वही कौम है, और इस कौम का हर एक बच्चा बच्चा, चाहे ख़वातीन है, मर्द है, जो भी है, वो मोहब्बत अहले बैत में मुकम्मल तौर पे गर्क हो चुके हैं। हालांकि इतने सख्त मुश्किलात के बावजूद कि जहाँ पे दुश्मनान अहले बैत अलैहिस्सलाम हत्ता बर्दाश्त नहीं करते कि अहले बैत के जो हुक्मरान है वो आज़ादारी कर सके या ज़ियारत कर सके, लेकिन उसके बावजूद भी सख्त हालात में भी इस कौम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से वफा की है, और दकीकन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वफा यानी खुद रसूल अल्लाह की वफा है। यानी ये लोग जो आवाज़ उठाते हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये दर हकीकत जो नवासे रसूल का जो गुस्ताख है, नवासे रसूल के साथ जो वफा नहीं है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है ये नारा लगाने की। जो हुसैन से वफा रखता है वही रसूल अल्लाह से वफा रखता है। इन्हीं कलमात के साथ आज हमारा प्रोग्राम इंतहा पर है। हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए दुआ गो है, तमाम मुश्किलीन के हल के लिए यही दुआ करते हैं। बैनुल हरमैन, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फ़रज।